अस्सलाम वालेकुम। देखती आंखों सुनते कानों को मेरा सलाम। मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद रमज़ान। अगर मैं आपको बताऊं कि एक ऐसी चीज़ जो आपकी किचन में पड़ी रहती है और वो एक वक्त में फ्लू, कफ, कोल्ड्स, जॉइंट्स पेन और हत्ता के कैंसर पर भी असर रखती है, तो आपको यकीन नहीं आएगा। जी हाँ, मैं बात करने वाला हूँ अदरक के तिब्बी फवायद के बारे में। अदरक, जिसका मेडिकल नाम ज़ंजीबीर ऑक्सीनेल्स है। अदरक के अंदर एंटी वायरल अफादियत मौजूद है, एंटी बैक्टीरियल अफादियत मौजूद है। ये एक वक्त में एंटी इंफ्लामेटरी भी है और उसके साथ साथ ये एंटी ऑक्सीडेंट अफादियत भी रखती है। ये कुदरती एंटी वायरल है। जदीद तहकीक के मुताबिक अदरक के अंदर जो कंपाउंड मौजूद होते हैं, जेंजरोल और शाओगोल, ये बीमारी की जड़ पर असरअंदाज होकर उसको ख़त्म करने की अफादियत रखते हैं। इसके साथ साथ फ्लू, कफ, कोल्ड और सोर थ्रोट में तो अदरक बहुत ही मुफीद है, क्योंकि जब वायरस नाक और गले में दाखिल होता है तो सर्द मौसम, खुश्क और आलूदा मौसम, ठंडे मशरूबात और उसके अलावा कमज़ोर इम्यूनिटी की वजह से नाक और गले में वायरस को पनपने का मौका मिलता है, जिसकी वजह से फ्लू, कफ, कोल्ड और सोर थ्रोट होता है। और ऐसी अलामात को ख़त्म करने में अदरक बहुत ही अफादियत का हामिल है। जब फ्लू, कफ, कोल्ड और सोर थ्रोट होता है तो इन सब स्टेप्स को ब्लॉक करने में अदरक मदद करती है। अदरक वायरस की रेप्लिकेशन को रोकती है, गले की दर्द और सूजन को कम करती है और इसके अलावा बुखार कम करने में मदद करती है, बलगम को पतला करने में मदद करती है, नेज़ल कंजेशन को ख़त्म करने में मदद करती है। इसलिए तो अदरक को नेचुरल एंटीबायोटिक भी कहा जाता है, क्योंकि अदरक हमारे इम्यून सिस्टम को 300% तक बूस्ट करती है। इसके अलावा ये वायरस को 48 घंटे के अंदर अंदर कमज़ोर कर देती है और ये सोर थ्रोट के अंदर पेन किलर जैसा इफेक्ट रखती है और ब्लड सर्कुलेशन को तेज़ करती है। हमारी गैस्ट्रिक के प्रॉब्लम्स और एसिडिटी को कम करने में मदद करती है और इसके अलावा कैंसर जैसे मसाइल में और जॉइंट्स प्रॉब्लम में भी ये हमारे लिए मददगार साबित होती है और कैंसर के रिसर्च में भी इसके प्रोमाइजिंग रिजल्ट साबित हुए हैं। जी हाँ, अब बात करेंगे कि आपने अदरक को इस्तेमाल कैसे करना है। अदरक के कहवे को फ्लू किलर ड्रिंक कहा जाता है। अदरक का कहवा आपने इस तरह बनाना है कि आपने 1 कप पानी लेना है, उसमें आपने 1 चम्मच कुटी हुई अदरक की डालनी है और उसमें 1 चम्मच शहद का ऐड करना है और 2-3 कतरे नींबू के डाल के आप अदरक का कहवा पिएँ। बहुत ही मज़ेदार कहवा बनता है और आपके लिए आप फ्लू, कफ, कोल्ड और सोर थ्रोट के लिए बेहतरीन कहवा बनेगा और आपके फ्लू के वायरस को किल करने में मददगार साबित होगा। इसके अलावा अगर आपको नाक बंद है, नेज़ल कंजेशन है, तो अदरक का छोटा-सा टुकड़ा लेकर अगर आप चबाएँगे तो 5 मिनट के अंदर-अंदर यकीनन आपकी नाक खुल जाएगी। इसके अलावा अगर आपको बहुत ही तेज़ खाँसी है, ज़िद्दी खाँसी के अंदर आपने अदरक के रस का आधा चमचा और आधा चम्मच आपने शहद मिक्स करके पीना है, तो ये एक बेहतरीन कुदरती कफ सिरप बन जाएगा। तो आप इसका इस्तेमाल करें। दिन में 2 दफ़ा कहवा इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ लोग इसके इस्तेमाल में एतदाल करें, जैसे प्रेग्नेंट वूमन या कुछ लोग जो ब्लड थिनर मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं या मैदे के मरीज़ इसका एतदाल में इस्तेमाल करेंगे तो इससे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। अपना और अपने प्यारों का ख़ास ख्याल रखें। अल्लाह पाक आपका हामी नासर हो। अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू।